तो देखिए, जनरल हमारा प्रोबेबिलिटी वाला जो कंसेप्ट है वो हमारा फिनिश हो चुका है ना। हम सिलेबस के हिसाब से देखें तो हम ये फिनिश कर चुके हैं। इंट्रोडक्शन पार्ट वी हैव फिनिश्ड ना, रिव्यू ऑफ बेसिक प्रोबेबिलिटी, स्टेटिस्टिक्स, रैंडम वेरिएबल है ना, कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन, मीन वेरिएंस, कोरिलेशन है ना, एवरीथिंग वी हैव कंप्लीटेड इन द इंट्रोडक्शन पार्ट। सो फॉर दिस इंट्रोडक्शन पार्ट असाइनमेंट नंबर वन हैज बीन अपलोडेड इन योर पोर्टल, इन योर लॉग इन एट इन द पोर्टल। सो दिस असाइनमेंट कंटेन्स 10 क्वेश्चंस। ओके, द लास्ट डेट फॉर सबमिशन ऑफ द असाइनमेंट इज आई थिंक 27th of October। दिस इज द लास्ट डेट फॉर दिस सबमिशन। 10 क्वेश्चंस आर देयर। These 10 questions involved questions of probability, है ना, conditional probability, what we have learned, है ना, discrete distribution, continuous distribution, mean, variance, all questions are based on the things that we have learned in the introduction part. So submit this assignment before the due date, है ना, because after 27 11:59 रात को 11:59 के बाद फिर ये लॉक हो जाएगा, देन यू विल नॉट बी एबल टू सबमिट योर असाइनमेंट एंड यू विल बी अवार्डेड 0 फॉर दैट। तो सबमिट योर असाइनमेंट इन टाइम। यदि आपसे 10 क्वेश्चन नहीं हो पा रहे हैं, आपने 8 क्वेश्चन कर लिए हैं, देन सबमिट 8 क्वेश्चन। डोंट वेट कि हमारे पूरे नहीं हुए तो हमने सबमिट नहीं किया है ना। So you have to submit the assignment in time on in the through login in the portal. So this assignment, एक बार मैं जरा सा आपको assignment दिखा देता हूँ। Assignment की screen share कर रहा हूँ जरा। So this is the assignment. Yes, assignment visible है आप सभी को? Yes sir. Okay. So this assignment में आप देख पाएंगे, इट हैज बीन अपलोडेड ऑन 18th अक्टूबर। अपना लॉग इन चेक करते रहा करिए, है ना, ये 18 अक्टूबर यानी परसों अपलोड हो गया आपके लॉग इन में, ठीक है। और द डेट ऑफ सबमिशन इज 27, दिस इज द लास्ट डेट एंड दिस इज क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7। These are the questions. Some objective questions are also there. So you have to submit your assignment in neat and clear form. Attempt all the questions on a plain paper, A4 size paper. Write your roll number at the top, roll number and name, and make a single PDF of all the pages. Make a single PDF file. Use of a CAM scanner or any other scanner and then submit it in a single file after completion. ठीक है, यदि आपको इस असाइनमेंट में कहीं डाउट लगती है तो यू कैन डिस्कस विथ मी इन एनी क्लास, है ना, उसमें 10-15 मिनट हम असाइनमेंट को दे सकते हैं। तो पहले आप लोग इसको ट्राई करिए और जहां जहां आपको कोई क्वेरी होंगी असाइनमेंट में, देन वी विल सिट एंड डिस्कस द क्वेरी इन द असाइनमेंट्स। सो नाउ आई एम स्टॉपिंग शेयर। You have to attempt of your own. Now I am again sharing the PPT file. So assignment की बात हमारी हो गई और अब हम आ रहे हैं दूसरी यूनिट पर। So the second topic in the first module, module number one is physical modeling. So today we will discuss the concept of the system, its environment, continuous and discrete system. That we have already have some idea about the continuous and discrete system. Now, linear and non-linear, stochastic activities, static and dynamic models, principles of modeling, basic simulation modeling, role of simulation in model evaluation. And studies, advantages. We will cover all these topics one by one. So let's start with the concept of the system first.
concept of the system. Suppose there is an industry, we are having some industry, so many departments are existing in the industry, so many departments. One department is production, production department is there, production, second quality control is there, so many departments are there, production department is there, design department is there, supply chain management, packaging department, distribution, so many things. Shipping department, so many departments are there. So a system consists of many components. So suppose these are the components of the system. So many components are there. Component number 1, component number 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 is the combination of many components. So system ko kaise define kar sakte hain? It is the combination of many components. So simulation ki language mein हम कंपोनेंट्स को कहेंगे एंटिटीज, ठीक है, एंटिटीज. तो ए सिस्टम इज ए कॉम्बिनेशन ऑफ मैनी एंटिटीज और मैनी कंपोनेंट्स. ऑल द कंपोनेंट्स आर इंटरैक्टिंग विथ ईच अदर, दे आर इंटरैक्टिंग विथ ईच अदर, दे ऑल आर इंटरैक्टिंग, दे आर हैविंग सम रिलेशनशिप विथ ईच अदर, है ना. सपोज क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट इज हैविंग रिलेशनशिप विद द प्रोडक्शन डिपार्टमेंट. Production department is raising the query for inspection. The quality control people are going there for the inspection and giving their reports. So all the components are interacting with each other. So system ke andar aapko cheezein acche se samajhne ke liye, it is the collection of the components. It is the collection of components. Now, this is one thing. Second thing, they are interacting with each other. They are interacting with each other, and they are having some specific goal. They are having some specific goal. They are interacting each other to achieve a specific goal. The system can be defined as collection of the components or the objects or the entities in which they are interacting with each other to achieve some specific goal. Now, this is the definition of the system, normal definition. तो अब जरा सा सिस्टम को और थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे. फॉर एग्जाम्पल, हम सिस्टम को समझने के लिए जैसे बैंकिंग इज देयर, है ना, बैंक, यू गो टू द बैंक, सो बैंकिंग इज ए सिस्टम, बैंकिंग भी एक सिस्टम है. बहुत सारे सिस्टम आपने देखे होंगे, है ना. आपने जेएल यूनिवर्सिटी में यू हैव टेकन एडमिशन, so admission management is a system, GLA, admission management, so many systems, na. Supermarkets, you go to the big bazaar or anywhere, na, they are having system, entities are interacting with each other. Post offices are having system, na. Hospitals, so many examples. Restaurants, they all are having system. तो अब जरा सा हम कुछ technical terms पे बात कर लेते हैं जो कि system के अंदर हमको deal करने पड़ते हैं. Technical terms. तो एक technical terms होता है entity. One technical term is entity. तो यदि मैं banking की बात करूं, है ना, banking system. बैंकिंग सिस्टम में एंटिटी क्या हो सकता है, व्हाट इज एंटिटी, है ना. एंटिटीज आर दोज कंपोनेंट्स व्हिच आर इंटरैक्टिंग विद ईच अदर. तो सपोज कस्टमर इज एन एंटिटी, कस्टमर एक एंटिटी हो सकता है. कस्टमर इज कमिंग टू बैंक, है ना, कस्टमर इज कमिंग टू बैंक, एंड द बैंक कस्टमर इज हैविंग सम प्रॉपर्टीज, है ना. तो सेकंड टेक्निकल टर्म इज एट्रीब्यूट, ना. बैंक पीपल आर, बैंक एम्प्लॉइज आर आल्सो एंटिटीज.
So customers are interacting with the bank employees to achieve some goals. Goal is safety of their accounts. Any inquiry, what is the balance in their account? How to deposit, how to withdraw. They are interacting with each other. So entity in the banking system may be considered as customers or may be considered as bank employees, like that. Attribute. Attribute is nothing. It is the basically the properties. Suppose customer is having account. So that is what is the account balance? What is his credit status? So these are the properties of the bank account. So this technical term is attribute in our simulation language. So one technical term is entity. Second is attribute. Attribute is the property of the entity. It is the property of the entity. Now the third activity, third term is activity. तो बैंकिंग सिस्टम की बात करें तो क्या एक्टिविटी होती है बैंकिंग सिस्टम के अंदर, है ना? यू डिपॉजिट द अमाउंट्स, है ना? सो डिपोजिशन इज एन एक्टिविटी, है ना? यू विथड्रॉ द अमाउंट, सो विथड्रॉल इज एन एक्टिविटी. सो मेनी एक्टिविटीज आर देयर. सो डिपॉजिट ऑफ द अमाउंट, विथड्रॉल ऑफ द अमाउंट, है ना? दीज ऑल आर एक्टिविटीज. द फोर्थ थिंग इज इवेंट्स. So what are the events happening in the banking system? So events are generally can be mentioned as arrival of the customer in the bank, or departure of customer. So arrival and departure are the events. And the last technical term is state variables. State variables, due to the activities, the variables, the state of the variables is changing. Suppose there is a deposition activity. So the balance amount in the customer account will increase. So state of the that variable will change. So there are so many state variables. State variables ये भी हो सकता है. For example, I am interested in finding the number of customers waiting for the deposition amount or for any activity. Customer, number of the customers waiting for the activity in the bank. So how many customers are there? They are changing continuously with time in the dynamic environment. So state variables are changing with respect to. तो इन्हीं पांच टेक्निकल टर्म्स से हमारा पाला पड़ने वाला है सिस्टम की स्टडी में. तो किसी भी सिस्टम को जब हम स्टडी करेंगे तो आपको ये आना चाहिए कि उसमें क्या तो एंटिटी है ना, उस एंटिटी की क्या प्रॉपर्टीज हैं, है ना, उस सिस्टम में क्या एक्टिविटीज हो रही हैं, है ना, और उसमें क्या क्या इवेंट्स हो सकती हैं और स्टेट वेरिएबल्स क्या क्या है. जब आप इन पांच चीजों को जानेंगे तब आपके अंदर कुछ सिस्टम को समझने की समझ आएगी. Will understand the system in depth. ठीक है, तो ये मैंने बैंकिंग का एग्जाम्पल देके आपको बताया है. अब आप मुझे इसमें से कोई भी एक एग्जाम्पल ले सकते हैं, GLA एडमिशन ले सकते हैं, सुपरमार्केट ले सकते हैं, हॉस्पिटल, रेस्टोरेंट, और उसके बेस पर थोड़ी सी एक्सरसाइज कर सकते हैं कि इस पर्टिकुलर सिस्टम में ये पांचों चीजें क्या होंगी. ठीक है, तो चलिए मैं जरा सा एक एग्जाम्पल लेता हूँ और आपको ही बताना है. आप एक सिस्टम ले लेता हूं मैं. सो लेट माय सिस्टम इज नाउ सुपरमार्केट ले लेते हैं. ठीक है, सुपरमार्केट. सो सुपरमार्केट के सिस्टम में आपको ये बताना है. तो मैं जरा सा कॉलम बना देता हूं, है ना. सिस्टम इज सुपरमार्केट और आपको पांचों चीजें बतानी है. एक तो एंटिटी इसके अंदर क्या है, नंबर टू इसकी एट्रीब्यूट्स क्या है, एट्रीब्यूट्स के बाद इस सिस्टम में क्या क्या एक्टिविटीज हो रही हैं, है ना, क्या क्या इवेंट्स हैं और क्या स्टेट वेरिएबल, पॉसिबल स्टेट वेरिएबल हो सकते हैं.
ठीक है, और इसके आंसर सबके अलग अलग हो सकते हैं ना, फिर भी जनरल आंसर्स जो होंगे उसको हम एक बार लिस्ट आउट करेंगे इस पर्टिकुलर सिस्टम के लिए। तो चलिए बताइए, मोहिनी देवी सुन पा रही है मुझे? सुपरमार्केट सिस्टम में एंटिटी क्या है आपके हिसाब से? जैसे बैंकिंग सिस्टम में कस्टमर एक एंटिटी है ना, बैंकिंग सिस्टम में कस्टमर एक एंटिटी है राइट। ट्रैफिक सिस्टम में यू आर वर्किंग ऑन द व्हीकल्स, तो व्हीकल्स कैन बी एंटिटी। ट्रैफिक सिस्टम के अंदर व्हीकल एंटिटी हो सकता है, बैंकिंग सिस्टम में कस्टमर एंट्री हो सकता है, हॉस्पिटल में पेशेंट एंटिटी हो सकता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यूनिवर्सिटी के लिए स्टूडेंट एक एंटिटी हो सकता है। तो सुपर मार्केट में आप अपने सोच से बताएं कि एंटिटी क्या हो सकती है। कस्टमर भी हो सकता है सर इसमें, शॉपर, बेसिकली शॉपर जो शॉपिंग करना चाहता है जी सर, वो इस आपको कस्टमर बोल दीजिए, एंटिटी जो भी बोलना चाहे, नाम कुछ भी हो सकता है ना। अब मुझे बताइए इसका एट्रीब्यूट क्या होगा। जैसे व्हीकल्स के केस में मान लो व्हीकल यदि एंटिटी है किसी ट्रैफिक सिस्टम में, व्हीकल एक एंटिटी है मान लीजिए, तो व्हीकल की क्या प्रॉपर्टीज हो सकती हैं? व्हीकल टू व्हीलर है या फोर व्हीलर है या थ्री व्हीलर है, दिस इज वन केस। दूसरी प्रॉपर्टी हो सकती है उस व्हीकल ने कितनी डिस्टेंस कवर की है, उस व्हीकल की क्या स्पीड है ना, कुछ ऐसे अलग अलग प्रॉपर्टीज हो सकती हैं जिसके बारे में हम डिटेल में जाने पे और डिस्कस कर सकते हैं। तो अब आपको यहाँ इस सिस्टम के लिए ये सोचना है कि एंटिटी शॉपर है तो अब इसकी प्रॉपर्टी क्या हो सकती है? सामान को खरीदना, हाँ खरीदना एक्टिविटी हो गई है ना, खरीदना तो एक्टिविटी है सर। उसकी एज सर, कस्टमर की एज शॉपर की एज है ना, हो सकती है। लेकिन मान लीजिए कि इस सुपरमार्केट रेटिंग सिस्टम में कोई मान लीजिए 12 साल की एज का शॉपर है, कोई 22 साल की एज का शॉपर है, 50 साल की एज का शॉपर है, इस एज शॉपर की नीड, इस एज से हमें सिस्टम में क्या फर्क पड़ेगा है ना। हमारे जो भी हमारे स्टॉक में चीजें हैं उनकी कॉस्ट वगैरह में तो कोई चेंज आएगा नहीं है ना। तो हम कुछ ऐसे एट्रीब्यूट लें जो मीनिंगफुल हों, जो हमारे सिस्टम के अंदर इंटरेक्शन से उनकी वैल्यू चेंज होती हो ना। कस्टमर का बजट, एज के फैक्टर हालांकि वो एट्रीब्यूट है पर एज को लेना मेरे हिसाब से अभी ठीक नहीं है, क्योंकि एज के इंटरेक्शन से हमें क्या फर्क पड़ेगा, यहाँ पे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला सर। कस्टमर की वर्क प्रोफाइल क्या है ऐसा कुछ? देखो ये चीजें हो सकती हैं कि वो अर्बन एरिया को बिलोंग करता है या रूरल एरिया को बिलोंग करता है, पॉकेट उसी हिसाब से होती है ना आदमी की। तो अब इसमें एक सबसे बड़ा एट्रीब्यूट हम ले सकते हैं कि जब भी शॉपर आएगा तो उसके हाथ में, उसकी पॉकेट में कुछ तो लिस्ट होगी, तो उसके पास एक शॉपिंग लिस्ट होगी और हर कस्टमर की एक अलग शॉपिंग लिस्ट होगी है ना। कोई 10 आइटम खरीदना चाहता है, कोई 25 खरीदना चाहता है, कोई 2 ही खरीदना चाहता है ना। तो शॉपिंग लिस्ट इज द प्रॉपर्टी ऑफ दैट शॉपर है ना, उसी के लिए आया हुआ है, शॉपिंग लिस्ट के लिए ही आया हुआ है वहां पर है ना। अब यदि ये प्रॉपर्टी है तो अब एक्टिविटीज बताइए क्या होगी, क्या क्या एक्टिविटी कर सकता है वहां पर वो? शॉपिंग कर सकता है, बाइंग, परचेसिंग सर। हाँ शॉपिंग, हाँ शॉपिंग, परचेजिंग, ये सब एक तरह से सिनोनिम हो गए। अब शॉपिंग कर सकता है और चेक इन चेकआउट, चेकआउट भी तो करते हैं, बिलिंग बनाते हैं, जो भी करते हैं, आपने देखे होंगे सुपरमार्केट में है ना। इस तरह से एक्टिविटीज को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब बताओ इवेंट्स क्या होंगे? एक्टिविटीज में देखो और भी चीजें हो सकती हैं, रिटर्न, अक्सर रिटर्न, कलेक्टिंग बास्केट है ना, और कलेक्टिंग ट्रॉली, फीडबैक। हाँ ना, देखो कलेक्टिंग बास्केट, कलेक्टिंग ट्रॉली है ना, ये सब एक्टिविटीज हो गई। इवेंट में आप सीधा सीधा लिख सकते हैं अराइवल ऑफ शॉपर है ना, डिपार्चर ऑफ द शॉपर, ये सब ले सकते हैं, फीडबैक। अब बताइए स्टेट वेरिएबल क्या हो सकते हैं इस पर्टिकुलर एग्जांपल में?
number of shoppers waiting for check-in है ना, कितने लोग वेट कर रहे हैं चेक इन के लिए, है ना। एक ये हो सकती है स्टेट वेरिएबल, एक स्टेट वेरिएबल ये भी हो सकता है नंबर ऑफ काउंटर्स ऑन विच देर इज नो कस्टमर। मान लीजिए बिलिंग के लिए 10 काउंटर है, अब पता लगा 3 काउंटरों पे तो थोड़ी अच्छी खासी भीड़ लगी है, 7 खाली पड़े हुए हैं, इसका मतलब सिस्टम में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है ना। मतलब दो स्टेट वेरिएबल हैं, एक तो नंबर ऑफ कस्टमर्स वेटिंग और एक नंबर ऑफ काउंटर्स वैकेंट। तो इन दोनों में आपस में इंटर रिलेशनशिप है ना, वेटिंग की संख्या ज्यादा है तो फिर वैकेंट नहीं होने चाहिए, और वैकेंट ज्यादा है तो फिर वेटिंग क्यों कर रहे हैं, दे आर इंटरेक्टिंग विद ईच अदर। इस तरह से आप स्टेट वेरिएबल्स बना सकते हैं। तो नंबर ऑफ कस्टमर्स वेटिंग फॉर चेक इन और नंबर ऑफ द काउंटर्स वेटिंग फॉर द कस्टमर, वेटिंग वो किसके लिए वेट कर रहे हैं, वेटिंग फॉर द कस्टमर टू चेक। तो दिस इज सम एग्जांपल ऑफ द सुपर मार्केट, है ना। ये मैंने एक एग्जांपल ले लिया है। अब जरा सा अभी जैसे हम व्हीकल की बात कर रहे थे, तो जरा सा व्हीकल पे बता दीजिए और फिर आज की क्लास को हम, कितना टाइम हो रहा है, 5-10 मिनट हो रहे हैं हमारे पास, तो एक व्हीकल सिस्टम को और एनालाइज करेंगे और उसके बाद मैं दो सिस्टम आपको प्रैक्टिस के लिए दूंगा, ठीक है। वो प्रैक्टिस करके आप मुझे व्हाट्सएप कर दीजिएगा या कैसा भी। तो एक सिस्टम अभी और ले लेते हैं। मान लीजिए कि मैंने अब ले लिया ट्रैफिक सिस्टम, ट्रैफिक लाइट ले लेते हैं, ट्रैफिक लाइट, ठीक है, ट्रैफिक लाइट। अब इस ट्रैफिक लाइट के सिस्टम में बताओ सबसे पहले एंटिटी क्या होंगी। मैं समझता हूं कि एंटिटी व्हीकल होंगी, है ना, एंटिटी इज व्हीकल, व्हीकल आएंगे। दूसरा, अब एट्रीब्यूट क्या होंगे इन व्हीकलों के, एट्रीब्यूट मतलब प्रॉपर्टी। जब आपको एंटिटी पता लग जाए तो प्रॉपर्टी लेनी है, तो व्हीकल की प्रॉपर्टी कौन सी प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट होगी ट्रैफिक लाइट सिस्टम के हिसाब से। ट्रैफिक लाइट सिस्टम के हिसाब से व्हीकल की स्पीड हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ना, व्हीकल की स्पीड स्लो होनी चाहिए लाइट पर, ठीक है ना, व्हीकल की स्पीड इंपॉर्टेंट है। कितने व्हीकल्स उस वक्त मौजूद हैं लाइट पर, नंबर ऑफ द व्हीकल्स, है ना, कितने टू व्हीलर हैं, कितने फोर व्हीलर हैं, कितने थ्री व्हीलर हैं, ये सब हमारी प्रॉपर्टीज हो सकती हैं, राइट। नंबर थ्री, एक्टिविटीज क्या होगी जरा बताओ, एक्टिविटीज क्या हो सकती हैं यहाँ पर भाई। ट्रैफिक लाइट पर कौन सी एक्टिविटी होती है ट्रैफिक लाइट पर, स्टॉपेज, हाँ ड्राइविंग होती है ट्रैफिक लाइट पर, है ना, स्टॉपिंग भी होती है ना, ड्राइविंग भी होती है, दीज आर सम एक्टिविटीज। अब इवेंट्स बताओ और स्टेट वेरिएबल बताओ। स्टेट वेरिएबल में आप लिख सकते हैं वेटिंग फॉर लाइट टू गेट ग्रीन, नहीं इसमें लिख सकते हैं वेटिंग टाइम टू कन्वर्ट into green, है ना, सिग्नल को ग्रीन होने में कितना टाइम लगता है ना, वेटिंग टाइम क्या है, कोई स्टॉप होने के बाद जाने का वेटिंग टाइम क्या है, एवरेज वेटिंग टाइम, व्हाटएवर कोई भी। इस तरह से आप वेरिएबल बना सकते हैं। इवेंट में क्या कर सकते हैं, अराइवल ऑफ द व्हीकल लाइक दिस, है ना। तो ये हमने कुछ जनरल, और देखो ये जो मैं जो भी बना रहा हूँ टेबल, ये मैं अपने स्वविवेक से बना रहा हूँ, आप भी अपने स्वविवेक से बना सकते हैं, इसके लिए कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ठीक है। ये टेबल सिस्टम की स्टडी पर डिपेंड करती है, आप सिस्टम को किस तरह स्टडी करना चाहते हैं, आपके स्टडी करने का ढंग बदलेगा, आपकी टेबल बदल जाएगी, आपकी एंटिटी बदल जाएगी, आपका एट्रीब्यूट बदल जाएगा, आपकी एक्टिविटी बदल जाएगी। तो ऐसा कुछ भी फिक्स नहीं है कि सर ने ये बता दिया तो यही होगा, है ना, इट डिपेंड्स सिस्टम की स्टडी आप किस तरह से करना चाहते हैं, उसके अकॉर्डिंग। ये एक मोटा आइडिया देने के लिए है कि सिस्टम की स्टडी में आप 5 टेक्निकल टर्म्स में सिस्टम को डिवाइड कर सकते हैं, है ना। मतलब स्टडी करने से पहले जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, तो आप ये पहचानें कि इस सिस्टम के अंदर एंटिटी क्या है, उस एंटिटी के एट्रीब्यूट क्या है, इस सिस्टम में क्या एक्टिविटीज हो रही हैं, क्या इवेंट्स हैं, और क्या क्या स्टेट वेरिएबल हो सकते हैं,
प्रोबेबल, ठीक है। तो अब मैं आपको दो सिस्टम दे रहा हूं और उन दोनों सिस्टम के लिए आपको बताना है। तो एक सिस्टम दे देते हैं हॉस्पिटल, नोट कर लीजिए आप, और एक सिस्टम आपको दे देते हैं होटल। हॉस्पिटल और होटल, ठीक है, ये दो सिस्टम के लिए आपको ये एक टेबल बना करके मुझे व्हाट्सएप करना है अपने विवेक से, जैसा भी आपको समझ में आता है ना, सही हो रहा है गलत हो रहा है इसकी चिंता मत करिए, आप सोचिए, है ना। ऐसा भी हो सकता है कि किसी पर्टिकुलर केस में कोई चीज एट्रीब्यूट है और वही चीज किसी दूसरे सेंस में वो एंटिटी है, इट मे बी द केस, हो सकता है। आप ये मत करिए कि ऐसा ही होगा, कोई कुछ भी फिक्स नहीं है, आप अपने विवेक से सोचिए और टेबल बनाइए, तो इट विल डेवलप सम अंडरस्टैंडिंग अबाउट द सिस्टम, ठीक है। तो सिस्टम की कुछ बाउंड्रीज होती हैं, जैसे ये सिस्टम है, ठीक है, तो ये इसकी क्या है, बाउंड्री है, दीज आर द बाउंड्री लाइन। इस बाउंड्री के आउटसाइड में जो भी पोर्शन है दैट इज नोन एज एनवायरमेंट, दैट इज नोन एज एनवायरमेंट, ठीक है। तो सिस्टम के अंदर क्या रहती है, एंटिटीज होती हैं, डिपार्टमेंट्स होते हैं, वो आपस में इंटरेक्ट करते हैं, सिस्टम एनवायरमेंट के साथ भी इंटरेक्ट करता है, ठीक है। तो कुछ एक्टिविटीज सिस्टम के अंदर होती हैं, कुछ एक्टिविटीज सिस्टम के बाहर होती हैं। सम एक्टिविटीज आर हैपनिंग इनसाइड द सिस्टम, सम एक्टिविटीज आर हैपनिंग आउटसाइड द सिस्टम। द एक्टिविटीज विच आर हैपनिंग इनसाइड द सिस्टम आर नोन एज एंडोजीनियस एक्टिविटी, एंडोजीनियस activities which are happening inside the system, and some activities which are happening outside the system is known as exogenous activities, exogenous activities। अब जैसे मान लीजिए आप production system की किसी industry की बात करें, ठीक है, तो जो production activities हैं, machining, welding, ये सब production activities हैं, है ना, forging, these are the production activities। So these activities are happening inside the system। तो ये सारी एक्टिविटीज कैसी होंगी, एंडोजीनियस एक्टिविटी होंगी, है ना। और सम एक्टिविटीज हैपनिंग आउटसाइड द सिस्टम, इंडस्ट्री के बाहर, है ना। अब क्या करते हैं आप, सप्लायर से कांटेक्ट में होते हैं, रॉ मटेरियल मंगाते हैं, ठीक है, कुछ आप परमिशंस लेते हैं रेगुलेटिंग अथॉरिटीज वगैरह से, तो वो जो एक्टिविटीज है ना, दोज एक्टिविटीज आर एक्सोजीनियस एक्टिविटीज। तो एक्टिविटीज को भी हमने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, एंडोजीनियस एंड एक्सोजीनियस, ठीक है। तो ये आज की क्लास में मैंने आपको पढ़ाया कुछ नहीं है, जस्ट एक कंसेप्ट देने की कोशिश की है कि सिस्टम क्या है। इट इज द कलेक्शन ऑफ द ऑब्जेक्ट्स विच आर इंटरेक्टिंग विद ईच अदर टू अचीव ए स्पेसिफिक गोल, ठीक है। बहुत सारे साइंटिस्ट ने सिस्टम की अलग अलग डेफिनेशन दी है, जॉफ्रे गॉर्डन ने अलग डेफिनेशन दी है, किलर ने 28 डेफिनेशन दी है, अकेले ने, है ना, 28 या 24 डेफिनेशन दी है उसको, और कोई भी डेफिनेशन अपने आप में मतलब ब्रॉडर नहीं है, सिस्टम का कंसेप्ट बहुत ही ब्रॉडर है, है ना। तो हमने उन सब में से जनरल आपको एक डेफिनेशन बताई है कि इट इज द कलेक्शन ऑफ द ऑब्जेक्ट्स विच आर इंटरेक्टिंग विद ईच अदर टू अचीव सम स्पेसिफिक गोल, ठीक है। तो ये मेरी तरफ से आज पूरा होता है। इफ यू हैव सम क्वेरी देन अनम्यूट योर माइक। हाँ बोलिए सर, मैं प्रत्युष बोल रहा हूँ। हाँ। सर असाइनमेंट जो है सर वो तो शो हो नहीं रहा है लॉगिन पे शो नहीं। अब डिजाइन में और प्रोडक्शन डिजाइन में है ना, तो yes, आप अपने लॉगिन में जाइए। जी सर। लॉगिन में जाने के बाद अच्छा आप अपनी अटेंडेंस कहाँ से देखते हैं? तो उसी में रहता है अटेंडेंस, माय अकाउंट में जाके अटेंडेंस में देखता हूँ। सब्जेक्ट का ऑप्शन है सर वहाँ पे सबसे ऊपर, उसमें जो सब्जेक्ट है ना जब उस पे क्लिक करते हैं तो उसमें खुलता है असाइनमेंट का ऑप्शन, उसमें शो कर रहा है असाइनमेंट। यस यस ओके थैंक यू। सब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे तो अंदर खुलता चला जाएगा जी सर, थैंक यू। और वहीं पर इवैल्यूएशन भी आ जाता है, जब सबमिट करेंगे तो उसकी चेकिंग भी वहीं हो जाती है, मतलब मिल जाएगा आपको ऑप्शन, तो चेक कर लीजिए और असाइनमेंट को करिए। अभी आपके पास टाइम है, देखिए आज 20 तारीख हुई है, 27 तारीख तक का आपके पास समय है और क्वेश्चन केवल 10 हैं, तो बड़ा असाइनमेंट नहीं है। मेरे ख्याल से रोजाना एक या दो करेंगे तब भी हो जाएगा, है ना। तो जितनी जल्दी आप करके सबमिट करते हैं कर लीजिए, और उसमें कोई डाउट्स आती हैं तो फिर हम किसी पर्टिकुलर क्लास में 5-10-15 मिनट असाइनमेंट पर लगा लेंगे एंड वी विल डिस्कस दैट, ओके। तो इस क्लास में केवल हमने क्या बनाया, समराइज कर देता हूँ, कंसेप्ट ऑफ द सिस्टम, व्हाट इज एंटिटी, व्हाट इज प्रॉपर, व्हाट इज एट्रीब्यूट,
what is activity, endogenous activity, exogenous activity, and what are the events and what are the state variables. ठीक है, it is I think sufficient for today. और कोई आपकी query हो तो बताइए, अन्यथा I will end this class and we will meet again at 1 o'clock. Okay, thank you very much. Thanks for watching. Stay home, stay safe.